हाय दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे चैनल अत्री फिटनेस में। दोस्तों, आज जो हम ये वीडियो बनाने जा रहे हैं वो है हेल्थ एक्सपी से जो प्रोडक्ट हम मंगाते हैं वो जेन्युइन है या हेल्थ एक्सपी भी हमें फेक प्रोडक्ट प्रोवाइड करती है। तो दोस्तों, ये बॉक्स मैंने 29 नवंबर में ऑर्डर किया और ये मेरे पास 5 दिसंबर में डिलीवर हुआ है। तो दोस्तों, चलो इस बॉक्स को देखते हैं और खोलते हैं। ये यहाँ से पहले ही मैंने ओपन कर लिया था। तो दोस्तों, इसके अंदर से हम बॉक्स को निकालते हैं। तो दोस्तों, बॉक्स को निकाल के देखा हमने, देखो इस पे लॉट नंबर भी है और इस पे जो डेट दिया है एक्सपायरी डेट और एमएसजी डेट भी है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हो, पहले ये हेल्थ एक्सप्रेस शॉप ऑनलाइन के नाम से प्रोडक्ट डिलीवर करती थी। इससे पहले मैंने मंगाया था वो पॉलीथिन में होता था, लेकिन ये अब पैकेट में है। हेल्थ कार्ड से भी मैंने मंगाया है, वो भी कहाँ से इंपोर्ट करती है, वो भी सीधा एक्सप्रेस शॉप से मंगाती है और फिर अपने कस्टमर्स को डिलीवर करती है। तो दोस्तों, चलो निकालते हैं हम बॉक्स को इसके अंदर से और देखते हैं कि प्रोडक्ट ठीक है, ये जेन्युइन है या फेक है। तो दोस्तों, मैं इसे उल्टा करता हूँ। दोस्तों देखो, आप बिल भी इसके ऊपर देख सकते हैं। एक बिल इसके ऊपर अटैच किया है, हेल्थ एक्सपी बाई जेन्युइन स्टेप 8। तो अल्टीमेट न्यूट्रिशन प्रो स्टार 100% वे प्रोटीन, ये इसका रेट है 4649, 232 छूट है। टोटल मुझे ये 4470 रुपये में पड़ा है। ओके दोस्तों, इसे हम अलग रख देते हैं और देखते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देखते हो, कार एंटरप्राइज सप्लायर का इसका होलोग्राम लगा हुआ है। ये एक अप्रूव्ड और ऑथेंटिक इम्पोर्टर है। मैंने लेने से पहले ही उन्हें कमेंट में डाल दिया कि मुझे चाहिए तो ओनली कार इम्पोर्टर का, क्योंकि और सारे अनअप्रूव्ड हैं, जैसे कि पैराडाइज न्यूट्रिशन हुआ, मसल साउस हुआ, उसे कुछ दिन के लिए ही अप्रूवल है, और एक एसएसआईसी का भी है। वो सारे मैंने वेरीफाई करा रखे हैं और वो सारे जेन्युइन हैं। तो आप देखते हो, सील भी इस पर अच्छी तरह से लगा हुआ है और सील है वो अच्छी तरह फिक्स होगा इस पर। स्पेलिंग मिस्टेक यू कैन चेक दैट। चॉकलेट क्रीम में मैंने मंगाया था, चॉकलेट क्रीम में ही है। तो दोस्तों, आइए इसका बिल देखते हैं। बिल दोस्तों, एक्सप्रेस ऑनलाइन स्टोर, लेकिन ऑनलाइन में इसका स्पेलिंग मिस्टेक है। सो आई विल चेक विद देम ऑन इट, because we are not seeing any duplicacy in the box. So I will check regarding bill with them. So total 4417 एंड IGST और सब कुछ जो उन्हें ऐड करना था। सो टोटल मुझे 4417 का पड़ा है। तो ठीक है दोस्तों, एक चीज़ और, आप जो ये अल्टीमेट के और भी मैंने सारे न्यूट्रिशन देखे हैं, वो बिना सील खोले आप खोल के देख सकते हो कि उनके अंदर सील है या नहीं है। तो दोस्तों, वो आप कैसे देखोगे उसके अंदर सील है या नहीं, क्योंकि इट इज़ पैक्ड केयरफुली। सो यू नीड टू मूव दिस प्रोडक्ट लाइक दिस, यू विल सी सील है। सो दोस्तों, you are seeing here sealed for your protection, so you can keep it। दोस्तों, मैंने और भी अल्टीमेट न्यूट्रिशन का मंगाया था। वो पहले पेटीएम से मंगाया, एक एक्सप्रेस शॉप से मंगाया, मैंने अपने फ्रेंड की शॉप से भी ले रखा है। तो मुझे सारे प्रोडक्ट जेन्युइन मिले हैं अभी तक। तो ये मैंने मंगाया था, फरवरी में मंगाया था। तो ये भी मेरे पास कार एंटरप्राइज से होगा। इस पर एक और आप देखोगे सील पे अच्छी तरह, तो इस पर बायोक्स करके भी लिखा होगा, प्रिन लैब। आप टॉप कोने पे देखो, बायोक्स करके लिखा होगा। इस पे भी लिखा होगा प्रिन लैब बायोक्स। बायोक्स कार प्रिन लैब, अल्टीमेट न्यूट्रिशन दिख रहा होगा आपको दोस्तों, बायोक्स भी लिखा होगा। और एक और चीज़ दोस्तों, एक और मैंने हेल्थ एक्सपी से मंगाया था, वो मंगाया था मैंने मई जून के समथिंग। वो भी मेरा कार एंटरप्राइज से होगा।
इस पे भी बायोक्स कार एंटरप्राइज लाइक दैट लिखा होगा। दोस्तों अगर आप इनसे अलग किसी भी इम्पोर्टर का अगर प्रोडक्ट आपके पास आता है तो आप अल्टीमेट न्यूट्रिशन से उसे वेरीफाई करा सकते हैं। वेरीफाई कराने के बाद में ही उसे कंज्यूम करना। आप सील तो उसका खोल के देख सकते हैं, इस तरह ये यहाँ से मूव हो जाएगा चाहे पैक हो कैसे भी। सो दोस्तों मैं इस प्रोडक्ट को एक बार फिर से अल्टीमेट न्यूट्रिशन से वेरीफाई कराऊंगा, उसके बाद ही ओपन करके फिर मैं इसे कंज्यूम करूंगा। तो थैंक यू दोस्तों, डोंट फॉरगेट टू लाइक और सब्सक्राइब माय चैनल। इफ़ यू हैव एनी क्वेरी प्लीज़ कमेंट मी। ओके, थैंक यू गाइज, बाय बाय, हैव ए नाइस डे।